ये अद्भुत घटना रिकॉर्ड की आज आशीष भाई ने, जो वाइल्ड कैंप्स रिवरसाइड रिज़ॉर्ट के ओनर हैं। ये मरचुला में उनका डॉग है, जो उनके कैंप साइट, उनके रिज़ॉर्ट के ठीक सामने ये घटना रिकॉर्ड हुआ, जब उनके डॉग के ऊपर लेपर्ड ने हमला किया। आप देख सकते हैं लेपर्ड किस तरह से कुत्ते को दौड़ा रहा है और कुत्ता भी भौंकता हुआ तेज़ी से भाग रहा है। लेपर्ड ने उसका पीछा किया और बाद में लेपर्ड ने उसे छोड़ दिया और कुत्ता अपने रिज़ॉर्ट की तरफ भाग गया। ये अद्भुत घटना रिकॉर्ड की आशीष जी ने और ये वाइल्ड लाइफ लवर्स के लिए बहुत ही बड़ा संयोग है।